Hello friends, welcome back to Learn with Anaya. In today's session we will learn some sentences used in daily life like दूध खत्म हो गया है, the milk has run out. Next, आटा खत्म हो गया है, the flour has run out. Next, मेरा नेट खत्म हो गया है, I have run out of data. नेक्स्ट, मेरे फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई है, आई हैव रन आउट ऑफ मोबाइल. मेरा रिचार्ज ख़त्म हो गया है, आई हैव रन आउट ऑफ माई रिचार्ज. सिमिलरली यू हैव टू टेल मी व्हाट विल बी द सेंटेंस ऑफ दिस. खाना ख़त्म हो गया है. लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. थैंक यू.